जब आपको लगेगा कि अच्छी सोल्डरिंग की है तो थोड़ा ये भी ना ज़्यादा गर्म नहीं है, चिकन को रेगुलर खराब हो जाता है फिर। थोड़ी साफ नहीं है ना। चलो ठीक है। ये देखना है ना, ये कहाँ से फ्लो रहा है शोल्डर। ये देखो ना शोल्डर तो इधर को आप इधर को यूज़ कर रहे हैं, ऐसे देखो ना ये शोल्डर इधर को, तो आप ऐसे थोड़ी इसको यूज़ कर रहे हाँ ठीक है। अगला आ जाओ, निकालो इसको और फिर छोड़ दो। ऐसे हिला वाली जब तक ये सूख नहीं जाए छोड़ दो। हाँ ठीक है, चलो अगला जरूर खाए आ जाएगा। इसके साथ हो गया मैंने पहले ये सूखेगा ना, उसके बाद ये झूला लेना दूसरी साइड ऐसा नहीं झूला। इसको जोड़ो ना, ये निकल गया। इसको हटाओ ना, पहले सूख जाओ इसको। ऐसे नहीं है, आप जल्दी ऐसे नहीं वैसे हाथ से नहीं, 30 जरूरत है इसके पकड़ लेंगे।